हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं विजय टी शांति गोट फार्म से। आज मैं आपके लिए सिरोही गुजरी और सोजत पैटर्न में बकरों का लोट लेके आया हूँ। जो भी भाई अपने चैनल पर नया हो वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेवे। उससे होगा ये कि आने वाली वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहेगा। आज जो मैं लोट लेके आया हूँ ये 60 बकरों का लोट है और इसमें सिरोही गुजरी और सोजत पैटर्न के बकरे शामिल हैं। इसमें मेल और फीमेल दोनों मेस में है। अभी जिस भी भाई को चाहिए वो स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पर कॉल करें। आपको पट्टी और केजी दोनों में माल अवेलेबल मिल जाएगा। एक दो पीस के लिए कॉल ना करें। मिनिमम ऑर्डर आपको